નમસ્કાર મિત્રો સ્વાગત છે આપ સર્વનો તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યા શાળામાં ધોરણ આઠની જે નવી સ્વ અધ્યયન પોથી આવી ચૂકી છે આપણી ચેનલ ઉપર આ નવી સ્વ અધ્યયન પોથીના બધા જ વિષયના બધા જ પાઠના સંપૂર્ણ સોલ્યુશનના વિડીયો પ્લસ પીડીએફ બંને મૂકવામાં આવે છે જેની લિંક નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં આપેલ છે આજે આપણે આ વિડીયોમાં ધોરણ આઠની નવી સ્વ અધ્યયન પોથીના હિન્દી વિષયના પાઠ નંબર ત્રણ અંતરિક્ષ પરી સુનીતા વિલિયમ્સ તેનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આપણે આ વીડિયોની અંદર જોઈશું તેમનું તમને પોસ્ટર પણ અહીં દર્શાવેલું છે જે તમે જોઈ શકો છો હવે ભાગ પ્રમાણે સ્વ અધ્યયન પોથી આવશે આ આપણો બીજો ભાગ છે તેમાં દરેક વિષયમાં એક બે ચેપ્ટર આવશે તેવી રીતના ત્રીજો ભાગ અને ચોથો ભાગ પણ આવશે તો આ સંપૂર્ણ સોલ્યુશનની પીડીએફની લિંક નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સની અંદર મળી જશે તો વિદ્યાર્થી મિત્રો શરૂઆત કરીએ ધોરણ આઠની નવી સ્વ અધ્યયન પોથીના ભાગ નંબર બેના હિન્દી વિષયના પાઠ નંબર ત્રણ અંતરિક્ષ પરી સુનિતા વિલિયમ્સ તેમનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આપણે આ વિડિયોની અંદર જોઈશું અહીં તમને તેમનો સારાંશ આપેલો છે જે તમે અહીં ધ્યાનપૂર્વક જોઈ શકો છો અને તેમનું વાંચન કરી શકો છો अपने शुरुआत करिए प्रश्न एक प्रश्न के उत्तर संक्षिप्त में लिखिए नंबर सुनीता अंतरिक्ष यात्री ही क्यों बनी तो जो जो सुनीता जब साल की थी, तब उन्होंने नील को चांद की धरती पर उतरते देखा था तब से मन में निश्चित कर लिया था इसीलिए सुनीता अंतरिक्ष यात्री ही बनी नंबर बी सुनीता विलियम्स अन्य लड़कियों से अलग है विधान समझाइए सुनीता विलियम्स परंपराओं की बेड़ी को तोड़कर अपने अस्तित्व को साकार रूप देने की क्षमता रखती थी इसलिए सुनीता विलियम्स अन्य लड़कियों से अलग है नंबर तीन सुनीता विलियम्स के प्रेरणा स्रोत कौन रहे हैं कैसे तो सुनीता विलियम्स की प्रेरणा स्रोत कल्पना चावला रही क्योंकि कल्पना चावला भारत की प्रथम महिला अंतरिक्ष यात्री थी एक दुर्घटना में उसकी मृत्यु हुई थी इसलिए कल्पना के स्वप्न को और खुद के दिवा स्वप्न को लक्ष्य बनाकर सुनीता विलियम्स ने सफलता हासिल की नंबर चार सुनीता को पूरे विश्व की बेटी क्यों कहा गया है पृथ्वी भले अनेक देशों में बेटी हो लेकिन अंतरिक्ष सारे विश्व का है आज इसीलिए अंतरिक्ष यात्री सुनीता को पूरे विश्व की बेटी कहा गया है नंबर पाँच सुनीता विलियम्स की तरह आप क्यों आप क्या करना चाहेंगे तो कि मैं बड़ा होकर डॉक्टर बनना चाहता हूँ आज हमारे देश में बीमारियाँ बढ़ रही है और योग्य डॉक्टरों की कमी है जो डॉक्टर योग्य है उनकी फीस सुनकर बीमारी और बढ़ जाती है गांवों के गरीब मरीजों को अपने मकान और ज़मीन बेचकर शहर के अस्पताल में अपना इलाज कराना पड़ता है मैं एक कुशल और योग्य डॉक्टर बनकर उचित फ़ीस में ऐसे मरीजों का इलाज करना चाहता हूँ डॉक्टर के पैसे में कमाई के साथ लोगों की सेवा का अवसर भी मिलता है इसलिए मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ प्रश्न एक ब निम्नलिखित प्रश्नों के सही विकल्प चुनकर मतलब के बॉक्स में खरा का निशान कीजिए नंबर एक सुनीता विलियम्स के बारे में कौन सा विकल्प उचित नहीं है तो भारतीय वैज्ञानिक नंबर बी सुनीता विलियम्स के जीवन के घटनाक्रम में संदर्भ में दूसरे स्थान में घटित घटना कैसी थी नासा के लिए चयनित किया गया नंबर त्र, सुनीता विलियम्स के जीवन से उजागर होने वाला मूल्य नहीं है पशु प्रेम नंबर चार सुनीता विलियम्स को अंतरिक्ष यात्री बनने की प्रेरणा किससे मिली कल्पना चावला प्रश्न एक का प्रश्नों के उत्तर लिखिए नंबर एक सुनीता सुनीता पंड्या के नाम से क्यों नहीं जानी जाती तो सुनीता सुनीता पंड्या के नाम से नहीं जानी जाती क्योंकि सुनीता ने खास मित्र और सहध्यायी माइकल विल विलियम्स से शादी की और सुनीता पंड्या से सुनीता विलियम्स बनी माइकल विलियम्स ने सुनीता की सिद्धि में साथ दिया इसलिए सुनीता सुनीता पंड्या से नहीं जानी जाती नंबर सुनीता ने अपने सपने कैसे साकार किए अंतरिक्ष में जाने की सुनीता की तीव्र इच्छा थी इसलिए पायलट बनने के बाद वे नासा जाने में सफल हुई वहां उन्हें कड़ा प्रतिक्षण दिया गया अंतरिक्ष कार्यक्रम तथा अंतरिक्षयान आदि के बारे में जानकारी पाने के लिए उन्हें रूस में रहना पड़ा पूरी तैयारी के लिए वो नौ दिन पानी में भी नंबर अंतरिक्ष यात्रा में कौन कौन सी मुश्किलें आती होगी अंतरिक्ष यात्रा में सोना मुश्किल होता है, रोज डिब्बा बंद भोजन खाना पड़ता है शरीर का वजन कम हो जाने से भार हिंता का अनुभव होता है शरीर का लचीलापन तेजी से खत्म हो जा होने लगता है मांसपेशियों और हड्डियों को भी क्षति पहुंचती है नंबर चार हमें किस बात का गर्व है सुनीता भारतीय नागरिक नहीं है परंतु उसका मूल गुजरात से जुड़ा है उनके पिता दीपक भाई पंड्या जन्म से गुजराती है उन्होंने अपना आधा जीवन गुजरात में बिताया था यहाँ वे एक सफल डॉक्टर के रूप में रहे उन्नीस में वे हमेशा के लिए अमेरिका चले गए नंबर सुनीता विलियम्स की तरह भारतीय यात्री कौन कौन रहे हैं तो राकेश शर्मा कल्पना चावला रविश मोहल मोहोत्रा और पी राधा कृष्ण और अन्य भारतीय थे जो अंतरिक्ष में गए थे प्रश्न बे भारत का नाम रोशन करने वाले महिलाओं के चित्र चिपका कर उनके बारे में पांच वाक्य लिखे पहलू किरण बेदी किरण बेदी का जन्म 9 जून उन्नीस में अमृतसर में मध्य वर्ग के एक प्रगतिशील परिवार में हुआ बचपन से ही उन्हें टेनिस के प्रति लगाव था टेनिस की राष्ट्रीय स्पर्धाओं में उन्होंने अच्छा नाम कमाया सन उन्नीस में उन्होंने आईपीएस परीक्षा पास की उच्च कोटि की पुलिस अफसर बनने की बनने वाली वे पहले भारतीय महिला है दिल्ली की तिहाड़ जेल के जेल अधीक्षक के पद पर रहकर उन्होंने काफी सुधार

चौबीस मई उन्नीस सौ चौपन को वर्तमान उत्तराखंड राज्य के उत्तरकाशी के पहाड़ों की गोद में हुआ था तेईस मई उन्नीस सौ चौरासी को अपरा एक बजकर सात मिनट पर उन्नीस फुट की ऊंचाई पर सागर माथा पर भारत का झंडा लहराकर एवरेस्ट पर सफलतापूर्वक कदम रखने वाले वे दुनिया की पांचवी महिला નંબર ત્રણ હિમા દાસ તો તેનું પણ પાંચ વાક્યો અહીં તમને આપેલા છે જે તમે અહીં જોઈ શકો છો અને તમારી નોટબુકમાં લખી શકો છો પ્રશ્ન બે બ કોશિશ કરનેવાલો કે હાર નહીં હોતી લહરો સે ડરકર નૌકા પાર નહીં હોતી સુનિતા વિલિયમ કે ઉદાહરણ દ્વારા ઉપરુક્ત પંક્તિઓ સમજાવી તો અહીં સમજાવી અને તમને બતાવેલું છે જે તમે અહીં ધ્યાનપૂર્વક જોઈ શકો છો અને તમારી નોટબુકમાં તમે લખી શકો છો

ચિત્ર કે આધાર પર કહાની લખ્યા અહીં ચિત્ર આપેલું છે તે પરથી આપણે કહાની લખવાની છે તો અહીં છે સ્વતંત્ર તાકી ઉડાન જે અહીં કહાની તમે જોઈ શકો છો આ રીતના તમારે તે ચિત્ર પરથી એક કહાની બનાવી અને લખવાની છે અને જે તમને અહીં આપેલી પણ છે જે તમે તમારી નોટબુકની અંદર પણ તમે ધ્યાનથી એટલે કે ધ્યાનપૂર્વક લખી અને વાંચી શકો છો અને સુંદર અક્ષરે તમે તમારી બુકની અંદર પણ તમે લખી શકો છો ત્યાર પછી અહીં તમને તેમની શીખ પણ આપેલી છે તે પણ તમે જોઈ શકો છો પ્રશ્ન ત્રણ બ ચિત્ર કે આધાર પર કાવ્ય લખ્યા તો અહીં જે ચિત્ર આપેલું છે તે પરથી આ રીતના તમારે કાવ્ય તેનું લખવાનું છે જે તમે અહીં કાવ્ય જોઈ શકો છો આ રીતના કાવ્ય લખવાનું પ્રશ્ન ચાર वाक्यों को शुद्ध रूप में लिखिए नंबर एक सुनीता और कल्पना हमारे नारी समाज का गौरव है तो सुनीता और कल्पना हमारे नारी समाज का गौरव है नंबर बे दोनों को भारतीय संगीत की बेहद लगाव था दोनों को भारतीय संगीत का बेहद लगाव था नंबर त्रन यहाँ साहस और श्रम की प्रवृत्तियों का महत्व था यहाँ साहस और श्रम की प्रवृत्तियों का महत्व था नंबर चार कल्पना को मुझे काफ़ी कुछ सीखने को मिला कल्पना कल्पना से मुझे काफ़ी कुछ मिलने मिलने को सीखने को मिला नंबर पाँच महिला महिलाओं किसी क्षेत्र में पीछे नहीं है महिलाएं किसी क्षेत्र में पीछे नहीं है प्रश्न पाँच निम्नलिखित मुहावरों का अर्थ लिखकर उसका वाक्य में प्रयोग कीजिए नंबर एक परंपराओं की बेड़ी तोड़ना पुरानी परंपराओं को छोड़कर नई परंपराएं स्थापित करना वाक्य बनसे पुरानी परंपराओं की बेड़ी तोड़ने से ही नए समाज की रचना होगी नंबर बे यादें ताजा होना पुरानी बातें याद आना कभी कभी बचपन की यादें ताजा हो जाती है नंबर सर ऊंचा होना गर्व होना हम ऐसे काम करें जिनसे देश का सर ऊंचा हो नंबर चार खतरों से खेलना भयावह परिस्थितियों से टक्कर लेना खतरनाक स्त्रियों का सामना करना वाक्य बन से समुद्री यात्री को खतरों से खेलना पड़ता है नंबर पांच एक सूत्र में पिरोना सबको साथ में रखना भारतीय होने की भावना सभी प्रांतवासियों को एक सूत्र में पिरोती है प्रश्न छ निम्नलिखित शब्दों का लिंग परिवर्तन करके उसका वाक्य में प्रयोग कीजिए जो ये नंबर एक विधाता तो विद्यात्री वाक्य बन से मेरा भाग्य विद्यात्री ने बहुत अच्छा लिखा है नंबर बे वधू वर वाक्य बन से वर ने वधू को देखे बिना शादी कर ली नंबर त्र सम्राट सम्राग्री तो रानी लक्ष्मीबाई एक महान सम्राज्ञी है नंबर चार श्रीमान श्रीमती श्रीमती इंदिरा गांधी हमारे देश की प्रथम वड़ा प्रधान थी नंबर पाँच मालिन माली तो माली बच्चे में पौधों को પાની પા પામ પ્રશ્ન નંબર સાત નીચે દે ગઈ શબ્દકો શબ્દકોષ કે ક્રમમાં લીખીએ નંબર એક અંતરિક્ષ ચંદ્ર આહટ અને અભ્યાન તો પેલા આવશે અભિયાન આહટ અંતરિક્ષ અને ચંદ્ર બીજું વાક્ય છે તેમાં સૌપ્રથમ આવશે અભિયાન જિંદગી નાગરિક અને પરીક્ષણ ત્રીજા વાક્યમાં કલ્પના પરંપરા ભારતીય સંગીત નંબર ચારમાં કંચન વિશ્વાસ સુંદર અને ક્ષિતિજ प्रश्न नंबर आठ निम्नलिखित विधानों के बारे में सही अनुमान करके लिखिए नंबर एक बचपन से ही सुनीता में साहसिक वृत्तियां उभरी क्यों कि सुनीता विलियम्स का बचपन अमेरिक अमेरिका में मुक्त वातावरण में बीता इसलिए बचपन से ही दौड़ तैराकी घुड़ दौड़ और विद्या जैसे साहस भरे खेलों में उनकी रुचि रही नंबर बी सुनीता को अंतरिक्ष परी कहते हैं क्योंकि सुनीता विलियम्स सफलतापूर्वक अंतरिक्ष में रहकर वापस लौटी थी और उन्होंने अंतरिक्ष में अपना काम पूर्ण किया था नंबर 3 सुनीता को अंतरिक्षयान से विश्व का दृश्य मनोहर लगा क्योंकि वहां से सुनीता को दुनिया को अलग नजरिए से देखने का मौका और अंतर्दृष्टि मिली कि अपने ग्रह को कैसे आने वाली पीढ़ियों के लिए बचाए अंतरिक्ष मिलजुल कर काम करने की बढ़िया जगह है और वहाँ जाकर ऐसा लगा कि हम पृथ्वी पर क्यों विवादों में उजले रहते हैं नंबर चार कल्पना चावला हौसले की बुलंदी को छू कर हमारी कल्पना बन गई क्योंकि कल्पना चावला अंतरिक्ष में जाने वाली पहली भारतीय महिला थी कल्पना चावला ने युवा पीढ़ी की गौरवशाली परंपरा में अंतरिक्ष पर अपना अस्तित्व स्थापित कर चुकी थी लेकिन अंतरिक्ष से वापस लौटते समय एक दुर्घटना में उसकी मृत्यु हो गई प्रश्न नंबर नौ कोष्टक में से इकाई में दिए गए शब्द को ढूंढकर लिखिए और वाक्य में प्रयोग कीजिए तो अब कोष्टक अंदर बताएल आ रीतना शब्दों शोधी ने लख नंबर एक महत्वाकांक्षी तो वाक्य बन से विराट राज्य के राजा बहुत महत्वाकांक्षी थे नंबर बे साहसी कल्पना चावला बहुत ही साहसी लड़की थी नंबर त्रन लाभ यह काम करने से हमें कोई लाभ नहीं मिला नंबर चार प्रतिष्ठा राजा की प्रतिष्ठा दाव पर लगी थी नंबर पाँच महिला महिलाएं किसी क्षेत्र में पीछे नहीं है તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી આપણે મળીશું જે બીજા વિષયની નવી સ્વાધ્યન પોથી આવી ચૂકી છે તેમના સંપૂર્ણ સોલ્યુશનના વિડીયો સાથે આ વિડીયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોને જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે અને આ વિડીયોની પીડીએફની લિંક તમને નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં મળી જશે તો તેમનો પણ તમે જરૂરથી અભ્યાસ કરી લેજો